खांसी समस्या किसी को भी हो सकती है और अक्सर हर किसी को होती भी है। इसकी वजह कुछ भी हो सकती है, चाहे मौसम में बदलाव हो, एलर्जी हो या फिर खाने पीने के कारण। मुख्यतः खांसी दो प्रकार की होती है, एक तो बलगम वाली खांसी यानी गिल्ली खांसी और दूसरी होती है सूखी वाली खांसी। चाहे खांसी कोई भी हो पर आदमी के दम निकाल देता है यानी कि खांसते खांसते। हाय, दिस इज नितिन एंड आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं गिल्ली और सूखी खांसी में क्या अंतर है, इसके होने के क्या कारण हैं और किन उपायों से इन्हें हम दूर कर सकते हैं, बच सकते हैं। और आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे इसके क्या इलाज है, यानी गिल्ली और सूखी खांसी दोनों के इलाज। खांसी अगर किसी को हो जाती है तो परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाती है। हम इलाज वही करते हैं जो हम जानते हैं, यानी नॉर्मली तौर पे काढ़े से। पर गिल्ली और सूखी खांसी दोनों के इलाज में अंतर होता है। पर लोग एक ही इलाज दोनों में करते हैं, पर दोनों का कारण भी अलग होता है और दोनों का इलाज भी। अब बात करें सूखी खांसी की तो पहले बात करते हैं सूखी खांसी होने के रीज़न। सूखी खांसी होने के रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं, खासकर जैसे अगर ब्रोंकाइटिस में एलर्जी हो जाए, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम, टीबी, अस्थमा या किसी चीज़ से एलर्जी, या फिर मौसम में होने वाले चेंजेस और उसमें एलर्जी, इसके कारण भी सूखी खांसी होते रहती है। कभी कभी गैस या एसिडिटी ज़्यादा बढ़ जाने से भी सूखी खांसी होती है। कभी कभी फेफड़ों में सूजन आने के कारण या फिर बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाने से, सांस लेने में दिक्कत होने से, तब भी हमें खांसी अक्सर ज़्यादा आती है और खासकर तो सूखी खांसी ही होती है। अब अगर बात करें इसके रीज़न के, यानी कि किन तरीके से हम बच सकते हैं या किन कारणों से ये होता है, तो मुख्यतः सूखी खांसी होने के कारण होता है मसालेदार चीज़ों का ज़्यादा भोजन करना, यानी मसालेदार चीज़ें का ज़्यादा सेवन करना, एसिडिटी का बढ़ जाना। सबसे पहले तो ये पता करना ज़रूरी है कि हमें एलर्जी किस चीज़ से है। अगर हमें एलर्जी के कारण खांसी हो रही है तो पहले ये पता होना ज़रूरी है कि एलर्जी किस चीज़ से है और उससे बचाव ज़रूरी है। जब भी मौसम चेंज होता है तो उस समय भी अपना ख्याल रखना ज़रूरी है, अपनी इम्यून सिस्टम को मजबूत करना ज़रूरी है, ताकि मौसम बदलाव के समय खांसी या सर्दी हमें परेशान ना करे। ज़्यादा मसालेदार भोजन भी खांसी के कारण है, तो मसालेदार भोजन से परहेज करना भी उतना ही ज़रूरी है। गैस या एसिडिटी का भी ख्याल रखना ज़रूरी है। तो ये थे तो ये उपाय जिससे हम बच भी सकते हैं और ये इन उपायों के कारण होता भी है, माने इन चीज़ों के कारण बीमारी होती भी है खांसी। अगले वीडियो में हम बात करेंगे इसका किस तरह से हम घरेलू इलाज कर सकते हैं, चाहे वो सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी, उनका हम घरेलू इलाज किस तरीके से कर सकते हैं, घरेलू चीज़ों से, यानी किचन में मौजूद चीज़ों से। तो अब बात कर रहे हैं बलगम वाली खांसी के बारे में, यानी बलगम वाली खांसी होने के क्या कारण है, ये क्यों होता है और इसके क्या उपाय है। अगर बात करें बलगम वाली खांसी के तो इसके रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं। इसका मुख्यतः सबसे बड़ा रीज़न होता है एलर्जी का होना, यानी अगर आपको एलर्जी की समस्या है या फिर कोई और समस्या हो तो भी इसमें गिल्ली वाली खांसी होती है, यानी बलगम वाली खांसी होती है। यानी बार बार कफ निकलता है, कफ का ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाना भी खांसी का एक रीज़न है। ऑक्सीजन का बॉडी में लेवल कम हो जाना और साथ साथ ही कफ की मात्रा बढ़ जाना, ये भी एक रीज़न है। फेफड़ों में नमी हो जाना, यानी फेफड़ों में पानी भर जाना, जिसमें फेफड़े लचीले हो जाते हैं और गीले टाइप के हो जाते हैं, इनके उनमें कफ ज़्यादा जमा हो जाता है और सांस लेने में उसमें दिक्कत होती है उस कारण से। तो इस कारण में भी बलगम वाली खांसी ही होती है। अगर खांसी के साथ सफ़ेद रंग के थूक निकले या फिर कफ निकले तो समझ जाइए कि खांसी एलर्जी के कारण है। पर वहीं अगर पीले या हरे रंग का निकलता है तो इसके कारण कुछ और बीमारी हो सकती है। और साथ ही साथ अगर इसमें खून निकलता हो तो इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। हो सकता है पेट में अल्सर हो सकता है कैंसर हो, कैंसर में भी खून वाली खांसी आती है, और भी बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। जी हाँ, आप खांसी के रंग देख के भी पता लगा सकते हैं कि आपको क्या बीमारी है, और इस बारे में हम आने वाले वीडियो में बात करेंगे, यानी कि बलगम का रंग देखकर कैसे हम बीमारी का पता लगा सकते हैं, कि हमें बलगम से जान सकते हैं कि हमें किस कारण से खांसी हो रही है या क्या बीमारी हो सकती है, क्या इसके रीज़न है। खैर, अब बलगम वाली खांसी आपको ज़्यादा दिन हो रही है और अगर छाती में भी दर्द हो रहा हो तो ज़रूरी है कि छाती का एक्सरे करा लिया जाए, चेस्ट एक्सरे करा लिया जाए, क्योंकि मे भी ऐसा हो सकता है धूल मिट्टी के कारण ऐसा हो सकता है, अस्थमा के कारण ऐसा हो सकता है, पॉल्यूशन जब छाती में यानी कि जमाव हो जाता है नसों में या नलियों में, तो इसके कारण भी जब ब्लड का सर्कुलेशन एंड हवा का ऑक्सीजन का सर्कुलेशन कम हो जाता है तो इस कारण भी खांसी बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इसमें सूखी खांसी ज़्यादा होती है, पर कभी कभी ये बलगम वाली खांसी का भी रूप ले लेता है। तो इस कंडीशन में ज़रूरी है कि हम डॉक्टरों से संपर्क करें, और अगर हमें कोई आइडिया हो तो घरेलू इलाज भी ज़रूरी है, पर इमरजेंसी के तौर पे डॉक्टरों का वो दिखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये थे तो कुछ कारण और कुछ उपाय जिससे हम बच सकते थे। पर आने वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी का इलाज हम किस तरीके से कर सकते हैं, और साथ ही साथ बलगम को देखकर हम कैसे बीमारी का अंदाज़ा लगा सकते हैं।